हाय फ्रेंड्स, सर्दी आ गई ना। सर्दियों का मौसम में खांसी बहुत आती है, आप सबको भी आती होगी। इसलिए सर्दी आ गई है तो हम आपके लिए काढ़ा लेकर आए हैं। चलिए बताते हैं काढ़ा कैसे बनता है। मैंने हरी तुलसी लिया है, काली मिर्च लिया है और लौंग कूट के लिया है, दालचीनी, अदरक और ये 1 गिलास पानी लिया है। 1 गिलास से थोड़ा ज़्यादा ही लिया है। चीनी डाल देते हैं जो आपको दिखाए थे, और कूटी हुई लौंग, काली मिर्च, अदरक, मिक्सी डाल देते हैं और इसमें गुड़ ऐड कर देते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमारा काढ़ा खौल रहा है, अच्छे से उबल रहा है। इसको अच्छे तरीके से उबलने देंगे। देखिए खौल रहा है, उबल के देखिए आधा हो गया है। जितना पानी रखो उतना उससे आधा हो जाए। हम 1 गिलास पानी रखे थे, अब आधा गिलास बचा है। अभी थोड़ा और उबलने दीजिए इसको। देखिए हमारा हो गया, देखिए काढ़ा हमारा हो गया है। अब इसको चलिए छान लेते हैं। अब इसको आप गरम गरम पीजिए। सर्दी जुकाम के लिए बहुत ही लाभदायक है। इससे आपको सर्दी जुकाम नहीं होगा।